नंबर 1, फ्यूल पंप ओवरहीटिंग। बार बार ड्राइविंग या खराब पंप के कारण वो अधिक गर्म होकर बंद हो जाता है। इसका समाधान, फ्यूल पंप को टेस्ट करें। यदि वो हीट के बाद बंद हो रहा है तो नया पंप लगवाएं। नंबर 2, इंजेक्टर मिसफायर काउंटडाउन। अगर कोई फ्यूल इंजेक्टर सही टाइमिंग पर फ्यूल नहीं दे रहा तो ECU बार बार कोशिश करता है, जिससे एक रिदमिक आवाज आती है। इसलिए सभी इंजेक्टर को टेस्ट करें। यदि कोई मिसफायर कर रहा है तो रिप्लेस करें। नंबर 3, वैक्यूम लीक। अगर किसी वैक्यूम पाइप में लीकेज है तो एक्स्ट्रा हवा इंजन में जाती है और RPM ऊपर नीचे होता है। इसलिए पूरे इंजन के वैक्यूम होज को प्रेशर से चेक करें और लीक हो तो बदलवाएं।